Dear student, good morning. Sorry, good evening to all of you. Today, what we are going to discuss, that is introduction to macroeconomics, meaning of macroeconomics, and the scope and importance of macroeconomics. So, dear student, आज के session में हम क्या discuss करने वाले हैं? Microeconomics का introduction. माइक्रो इकोनॉमिक्स का मीनिंग एंड स्कोप एंड इंपॉर्टेंस ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स. सो लेट्स स्टार्ट आवर टुडे सेशन दैट आई ऑलरेडी टोल्ड यू इन प्रीवियस सेशन दैट इज यस्टरडे दैट इज माइक्रो इकोनॉमिक्स इज द ब्रांच ऑफ मॉडर्न इकोनॉमिक्स थ्योरी विच स्टडी द बिहेवियर ऑफ इकोनॉमी एंटायरली. ओके, this microeconomics first of all was used in economics by Ragnar Fisher in 1933. jo microeconomics hai wo pehli baar kisne use kiya tha? Ragnar Fisher ne 1933. but ek economics ka ek method karke. okay, ye economics microeconomics ka meaning kya hai? the meaning of microeconomics, that is macroeconomics is the branch of modern economics theory which study the behavior of entire economy, like microeconomics study total income, total national income, total output, total employment, total investment, total saving, aggregate demand or aggregate supply or general price level. This is the subject matter of microeconomics. So in short, microeconomics is the branch of modern economics theory or modern economics theory, or you can say economics which study the behavior of entire economy. Okay, now what actually microeconomics study? ye jo microeconomics hai wo microeconomics kya study karta hai, matlab uska subject matter kya hai, uska scope kya hai. So let's start our session. That is the scope of microeconomics or the subject matter of microeconomics. मतलब ये जो microeconomics है वो macroeconomics क्या study करता है? Number one, that is the determination of national income. The first and the most important focus of microeconomics is just to study the determination of national income and also study the factor which determine the national income or the national output of the country. मतलब ये जो microeconomics हो क्या study करता है, हमारे country का जो national income है, national output है, वो कैसे determine होता है, और वो ऐसे कौन से factor है वो हमारे country के national income को determine करते हैं. For example, investment, consumption, saving, ये ऐसे factor है वो क्या करते हैं, national income को determine करते हैं. Number one thing. Second thing, microeconomics also study how this national income measure in Indian economy. हमारे कंट्री में ये जो नेशनल इनकम हो कैसे मेजर किया जाता है और हमारे कंट्री का जो नेशनल इनकम है वो कैसे एक्सप्रेस किया जाता है. What are the various concept of national income? Like GDP, GNP, NNP, per capita income, that is PPI. जो per capita income है वो क्या इंडिकेट करता है? द स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग ऑफ द पीपल. ओके, सो द फर्स्ट सब्जेक्ट मैटर ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स इज जस्ट टू स्टडी द डिटरमिनेशन ऑफ नेशनल इनकम. करेक्ट, तो पहला क्या मैटर है माइक्रो इकोनॉमिक्स का, हमारे कंट्री का नेशनल इनकम है वो कैसे डिटरमाइन होता है, उसका स्टडी करना. और ऐसे कौन से फैक्टर है वो फैक्टर नेशनल इनकम को डिटरमाइन करते हैं, क्रिएट करते हैं. नंबर वन. Second subject matter of microeconomics, that is determination of employment and unemployment. Now what is this employment and unemployment? National income मैंने आपको बताया नहीं है क्योंकि next chapter हमारा वही है national income के बाद. The second important scope or subject matter of microeconomics just to study the determination of employment and unemployment in the economy. अभी employment और unemployment क्या होता है?
रोजगार और बेरोजगार, हमारे कंट्री में जो एम्प्लॉयमेंट है वो कैसे क्रिएट होता है, कैसे डिटरमाइन होता है, उसका रीजन क्या है, और हमारे कंट्री में जो अनएम्प्लॉयमेंट आता है वो कैसे आता है, उसका रीजन क्या है। अगर अनएम्प्लॉयमेंट आया तो उसका हमारे कंट्री के लोगों के ऊपर होने वाला एडवर्सली इफेक्ट कैसे इफेक्ट होता है हमारे कंट्री के लोगों के ऊपर, अलॉन्ग विद गवर्नमेंट के ऊपर क्या इफेक्ट होता है, अगर वो इफेक्ट हो गया तो उसको कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट कौन कौन सी पॉलिसी अनाउंस करता है अनएम्प्लॉयमेंट को कंट्रोल करने के लिए और एम्प्लॉयमेंट को अनाउंस करने के लिए। एंड ऑल ऑफ यू नो वेरी वेल द सिचुएशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट इन द करंट सिचुएशन इन द इकोनॉमी, है ना। करंट पीरियड में, करंट सिचुएशन में हमारे कंट्री में एम्प्लॉयमेंट क्या क्या पोजिशन है, अब सब लोगों को मालूम है। एम्प्लॉयमेंट मतलब रोजगार मिल रहा है या नहीं मिल रहा है ना। तो ये जो रोजगार है और वो बेरोजगारी है, एम्प्लॉयमेंट मतलब रोजगार, अनएम्प्लॉयमेंट मतलब बेरोजगार। सो हमारे कंट्री में जो अभी एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट इज अ सिचुएशन व्हेन द पीपल ऑफ द कंट्री गेट एम्प्लॉय आर विलिंग एंड एबल टू गेट एम्प्लॉयमेंट एंड दे गेट द एम्प्लॉयमेंट दैट इज एम्प्लॉयमेंट। मतलब जब हमारे कंट्री के लोग विलिंगनेस होते हैं जॉब करने के लिए, उनके पास एबिलिटी भी होती है और उनके उसी के अनुसार उनको एम्प्लॉयमेंट भी मिलता है, मतलब उनको जॉब भी मिलता है, तो उसे एम्प्लॉयमेंट कहा जाता है। तो ये जो एम्प्लॉयमेंट चीज है वो हमारे कंट्री में कैसे जनरेट होती है, कैसे क्रिएट होती है, कौन से फैक्टर है जो एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करते हैं, नंबर वन थी। उसके साथ हमारे कंट्री में जो अनएम्प्लॉयमेंट आता है उसका रीजन क्या है, क्यों अनएम्प्लॉयमेंट आता है, अगर अनएम्प्लॉयमेंट आया तो लोगों के ऊपर क्या इफेक्ट होगा, गवर्नमेंट के ऊपर क्या इफेक्ट होगा, अगर वो इफेक्ट हुआ तो गवर्नमेंट को कैसे कंट्रोल करना है, उसके लिए कौन सी पॉलिसी यूज करनी चाहिए गवर्नमेंट ने, वो कौन बताता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स। सो इट इज द सब्जेक्ट मैटर ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स और द स्कोप ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। देन थर्ड दैट इज डिटर्मिनेशन ऑफ सप्लाई ऑफ मनी। यू नो मनी, आपको मनी मालूम है, व्हाट इज सप्लाई ऑफ मनी, व्हाट इज सप्लाई ऑफ मनी, पैसा मालूम है, पैसा मालूम है, यू नो मनी, यस, ऑल ऑफ यू आर अंडरस्टैंडिंग ना, सब लोगों को समझ रहा है, ऑल ऑफ यू आर अंडरस्टैंडिंग और नॉट, वट एवर आई एम एक्सप्लेनिंग यू, ऑल ऑफ यू आर इन द पोजिशन टू अंडरस्टैंड और नॉट, जस्ट पुट ऑन द चैट बॉक्स। आप सब लोगों को समझ रहा है या नहीं समझ रहा है, यस, वन सेकंड, यस, ऑल ऑफ यू आर अंडरस्टैंडिंग, ओके। हाँ, अगर कुछ पॉइंट आपको नहीं समझ रहा है तो मैं आपको बाद में लास्ट के 3-4 मिनट ही देता हूँ। सो नेक्स्ट कौन सा सब्जेक्ट मैटर है माइक्रो इकोनॉमिक्स का, दैट इज डिटर्मिनेशन ऑफ सप्लाई ऑफ मनी। अभी सप्लाई ऑफ मनी को दूसरे वर्ड में क्वांटिटी ऑफ मनी और स्टॉक ऑफ मनी कहा जाता है। मतलब जो हमारे कंट्री की सेंट्रल बैंक है, दैट इज द सेंट्रल बैंक ऑफ आवर कंट्री, दैट इज आरबीआई, है ना। हमारे कंट्री के जो सेंट्रल बैंक है आरबीआई, जब वो इकोनॉमी में पैसा रिलीज करती है, मतलब इकोनॉमी में पैसा बढ़ता है, और जब पैसा बढ़ता है तो उसकी वजह से इकोनॉमी में क्या आता है, क्या इन्फ्लेशन, इकोनॉमी में इन्फ्लेशन आता है या डिफ्लेशन आता है, या उसका क्या इफेक्ट होता है, या उससे हमारे कंट्री में इन्वेस्टमेंट बढ़ती है या कम होती है, तो कौन स्टडी करता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स। क्योंकि हमारे कंट्री के सेंट्रल बैंक क्या करती है, इकोनॉमी में पैसा रिलीज करती है, पैसा अवेलेबल करके देती है। और सप्लाई ऑफ मनी का मीनिंग क्या है, सप्लाई ऑफ मनी रेफर्स टू द स्टॉक ऑफ मनी विच अवेलेबल इन द इकोनॉमी एट अ गिवन पीरियड ऑफ टाइम। मतलब किसी भी पीरियड में हमारे कंट्री में जो सब पैसा अवेलेबल होता है उसे सप्लाई ऑफ मनी कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, अभी टाइम टाइम क्या हो गया, 8:25 हो गए, ओके।
8:25 में इंडियन इकोनॉमी में जो पैसा अवेलेबल है लोगों के पास और लोग खर्च करने वाले होते हैं उसे सप्लाई ऑफ मनी कहा जाता है। ओके अभी जो पैसा आरबीआई के पास, कमर्शियल बैंक के पास, गवर्नमेंट के पास होता है उसे सप्लाई ऑफ मनी नहीं कहा जाता है। व्हाई? बिकॉज दीज आर मनी क्रिएटिंग एजेंसी, क्योंकि वो पैसा क्रिएट करते हैं। तो जो पैसा कंट्री में अवेलेबल होता है और लोग उसे खर्च करने वाले होते हैं उसे सप्लाई ऑफ मनी कहा जाता है। सो मतलब आरबीआई जो इकोनॉमी में पैसा अवेलेबल करके देती है उसे सप्लाई ऑफ मनी कहा जाता है। और सपोज फॉर एग्जाम्पल आरबीआई ने अगर ज्यादा पैसा अवेलेबल करके दिया मतलब लोगों के पास ज्यादा पैसा आएगा। अगर लोगों के पास ज्यादा पैसा आएगा तो लोग क्या करेंगे? ज्यादा डिमांड करेंगे, ऑब्वियसली, है ना। जब हमारे पास ज्यादा पैसा आता है तो हम मार्केट में जाते हैं शॉपिंग करने के लिए, है ना। तो जब हम मार्केट में जाते हैं शॉपिंग करने के लिए, कोई भी चीज परचेस करने के लिए, तो क्या होगा? क्या होगा मतलब क्या होगा? डिमांड बढ़ेगा मार्केट में। डिमांड बढ़ गया तो उसका मीनिंग क्या है? मार्केट में क्या हो गया? डिमांड बढ़ गया। डिमांड बढ़ गया मतलब क्या होगा? इन्फ्लेशन आएगा। सेलर क्या करेंगे? प्राइस बढ़ाएंगे गुड्स एंड सर्विसेज। मतलब क्या आएगा? इन्फ्लेशन आएगा हमारे कंट्री में। सो अगर आरबीआई ने सप्लाई ऑफ मनी रिलीज किया तो उससे क्या होगा? अगर आरबीआई ने पैसा रिलीज नहीं किया है तो उसके क्या होगा? ओके आरबीआई ने जो सॉरी आरबीआई क्या करती है? एवरी ईयर पैसा रिलीज करती है। अगर आरबीआई ने ज्यादा पैसा रिलीज किया तो इकोनॉमी में पैसा बढ़ता है, लोगों के पास ज्यादा पैसा आता है, लोग ज्यादा डिमांड करते हैं, मार्केट में डिमांड बढ़ता है। जब डिमांड बढ़ता है तो सेलर क्या करते हैं? प्राइस बढ़ाते हैं, और उसका इफेक्ट फिर और लोगों के ऊपर होता है और गवर्नमेंट के ऊपर होता है। तो अगर आरबीआई ने पैसा रिलीज किया तो क्या होता है? अगर नहीं रिलीज किया तो भी क्या होता है? वो कौन बताता है? माइक्रो इकोनॉमिक। That's why it is the subject matter of microeconomics. Then determination of general price level. That is general price level is also called as inflation in other words. General price level को दूसरे वर्ड में inflation कहा जाता है। मतलब वो inflation economy में कैसे create होता है? जैसे मैंने अभी बताया आपको। अगर RBI ने ज्यादा पैसा रिलीज किया तो उससे क्या हो जाएगा? गुड्स एंड सर्विस के प्राइस बढ़ेंगे। इन्फ्लेशन का मीनिंग क्या है? When the prices of goods and services increase, then it refers to inflation. किसी एक या दो कमोडिटी के प्राइस अगर इंक्रीज हो गए उसे इन्फ्लेशन नहीं कहा जाता, उसे इन्फ्लेशन नहीं कहते। जब ऑल गुड्स एंड सर्विसेस के प्राइसेस इंक्रीज होते हैं तो उसे इन्फ्लेशन कहा जाता है। इसलिए तो उसे जनरल प्राइस लेवल कहा जाता है। और ये कब होता है? जब आरबीआई इकोनॉमी में ज्यादा पैसा रिलीज करती है। ओके, देन थ्योरी ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, दैट इज दिस इज द न्यू सब्जेक्ट मैटर ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। ये माइक्रो इकोनॉमिक्स का न्यू सब्जेक्ट मैटर है, ये करंटली उसमें अटैच किया गया है। क्यों? क्योंकि हर एक कंट्री के गवर्नमेंट का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? उसके कंट्री का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट प्रमोट करना। और जो थ्योरी ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है, वेरियस इकोनॉमिक्स आर देयर, वेरियस इकोनॉमिक्स थे, एडम स्मिथ, डेविड रिकार्डो, जे एस मिल्स, हेरोड, डोमर, सोलो, ऐसे वेरियस इकोनॉमिक्स हैं। उन्होंने क्या किया है? इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का थ्योरी दिया है, और वो थ्योरी यहाँ पर गवर्नमेंट को हेल्प करता है उसके कंट्री के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को प्रमोट करने के लिए। मतलब हर एक कंट्री की गवर्नमेंट उसका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट कैसे प्रमोट कर सकती है, उसके लिए क्या करना चाहिए, ये थ्योरी ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट उसको हेल्प करती है। और ये कौन बताता है? माइक्रो इकोनॉमिक्स। एंड द लास्ट इज थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड, दैट इज इंटरनेशनल ट्रेड, दिस दैट इज आल्सो कॉल्ड एज फॉरेन ट्रेड इन अदर वर्ड्स। इंटरनेशनल ट्रेड को दूसरे वर्ड में फॉरेन ट्रेड भी कहा जाता है। एंड देयर आर वेरियस इकोनॉमिक्स हु डेवलप द थ्योरी ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड और फॉरेन ट्रेड। व्हाई? हाउ दिस फॉरेन ट्रेड हेल्प टू द गवर्नमेंट टू इंक्रीज देयर इनकम एंड देयर ट्रेड आल्सो एंड देयर एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट आल्सो। मतलब अगर किसी कंट्री ने उनका एक्सपोर्ट इंक्रीज किया, मतलब फॉरेन ट्रेड में ज्यादा, कोई कंट्री अगर फॉरेन ट्रेड में ज्यादा इन्वॉल्व हो गया, फॉरेन ट्रेड मतलब
एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, उसमें ज्यादा इन्वॉल्व हो गया है, तो उससे क्या हो जाएगा, उसके कंट्री का डेवलपमेंट हो जाएगा, मतलब उस कंट्री को वेरियस थिंग अवेलेबल हो जाएगी इम्पोर्ट द्वारा। अगर उस हमारे कंट्री ने ज्यादा प्रोडक्शन किया तो हमारा कंट्री क्या करेगा, एक्सपोर्ट करेगा, और उससे क्या मिलेगा, हमें ज्यादा फॉरेन करेंसी मिलेगा, और वो कौन बताता है, दैट इज माइक्रो इकोनॉमिक्स। सो दिस इज द स्कोप ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, दैट इज आल्सो कॉल्ड एज सब्जेक्ट मैटर ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। मतलब माइक्रो इकोनॉमिक्स ये स्टडी करता है। सेकंड, दैट इज इंपॉर्टेंस ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, व्हाई दिस माइक्रो इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंट, हाउ दिस माइक्रो इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंस फॉर द गवर्नमेंट। माइक्रो इकोनॉमिक्स इज इंपॉर्टेंट टू द रिसर्चर, टू द एजुकेशन निस्ट, और टू वन इंडिविजुअल आल्सो। व्हाई? बिकॉज़ इट हेल्प टू नो ऑल दिस थिंग। क्यों? क्योंकि ये ऑल दिस थिंग मालूम करने के लिए हेल्प करता है। नंबर वन, ट्रेड साइकिल एनालिसिस। माइक्रो इकोनॉमिक्स की इंपॉर्टेंस है क्योंकि वो ट्रेड साइकिल का एनालिसिस करता है, ट्रेड साइकिल का स्टडी करता है। अब ये ट्रेड साइकिल को दूसरे वर्ड में बिजनेस साइकिल कहा जाता है। अब ये बिजनेस साइकिल ट्रेड साइकिल क्या बांट गए, ट्रेड साइकिल और बिजनेस साइकिल क्या होता है, यू नो, एनीबडी नोज अबाउट द ट्रेड साइकिल और बिजनेस साइकिल? सुदेश कोकारे, आई विल आंसर यू एट द एंड। अर्मित शुक्ला, जस्ट प्लीज, व्हाट इज ट्रेड साइकिल और बिजनेस साइकिल? यू नो ये ट्रेड साइकिल बिजनेस साइकिल क्या होता है, आपको मालूम है उसका मीनिंग क्या है? What is the meaning of trade cycle or business cycle? Trade cycle or business cycle का meaning क्या है? Can you please tell anybody? Anybody is eager to tell? No? ओके, वो छोड़ दो, बताता हूं मैं आपके बुक में जो है वो। हियर इट इज गिवन, व्हाई द माइक्रो इकोनॉमिक्स इज इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंस। नंबर वन, टू अंडरस्टैंड वर्किंग ऑफ द इकोनॉमी। क्या करता है दिस माइक्रो इकोनॉमिक्स? मेक अवेयर ऑफ द एजुकेशनिस्ट, रिसर्चर और एनी इंडिविजुअल टू नो अबाउट द इकोनॉमी। ये क्या करता है, फर्स्ट इंपॉर्टेंस क्या है, टू अंडरस्टैंड वर्किंग ऑफ द इकोनॉमी। मतलब whether our economy is working properly or not, we can understand with the help of microeconomics. मतलब microeconomics हमें बताता है कि हमारे country की जो overall economy है, उसका functioning properly चल रहा है या नहीं चल रहा है, और there are some disturbance in the functioning of the economy. मतलब हमारी country जो every year functioning करती है, output, income, generation of output, generation of income, जनरेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट, ये जो फंक्शन करती है, परफॉर्मेंस करती है हमारे कंट्री की इकोनॉमी, वो फंक्शनिंग करने में कुछ प्रॉब्लम्स है या नहीं है, वो कैसे पता चलता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स। फॉर एग्जांपल, अगर हमारे कंट्री में क्या करना है, इन्वेस्टमेंट बढ़ाना है। क्यों? अगर इन्वेस्टमेंट बढ़ गया तो कैपिटल फॉर्मेशन बढ़ेगा, अगर कैपिटल फॉर्मेशन बढ़ेगा तो हमारे कंट्री का ग्रोथ एंड डेवलपमेंट प्रमोट हो जाएगा। लेकिन उसके पहले क्या होना चाहिए, सेविंग होना चाहिए, मतलब लोगों ने सेविंग करना चाहिए, उनके लोगों के पास जो पैसा आएगा, लोगों ने क्या करना चाहिए, सेविंग करना चाहिए। ऐसा लोग सेविंग क्या करेंगे, बैंक में करेंगे। अगर सब लोगों ने सेविंग किया तो उसका इफेक्ट क्या हो जाएगा, इकोनॉमी में आउटपुट स्टॉप हो जाएगा। कैसे? लोग सेविंग नहीं कर, लोग क्या कर रहे हैं, उनका पैसा स्पेंडिंग नहीं कर रहे, क्या कर रहे, सेविंग कर रहे। इसका मीनिंग क्या है, लोग डिमांड नहीं कर रहे गुड्स एंड सर्विसेज का। क्यों? क्योंकि लोगों ने उसका पैसा क्या किया है, सेव करके रखा है, और वो स्पेंड नहीं कर रहे। उसका मीनिंग क्या है, डिमांड नहीं कर रहे। अगर कंट्री में डिमांड नहीं होगा तो आउटपुट कैसे होगा, डिमांड नहीं कर रहे तो मैन्युफैक्चर, जो सेलर है, मैन्युफैक्चर है, वो क्या करेंगे, आउटपुट नहीं करेंगे। आउटपुट नहीं करेंगे तो एम्प्लॉयमेंट नहीं होगा, एम्प्लॉयमेंट नहीं होगा तो लोगों के पास इनकम नहीं आएगा। दैट इज द फंक्शनिंग ऑफ द इकोनॉमी। और वो फंक्शनिंग में
प्रॉब्लम्स आते हैं। यहाँ पर कौन सा प्रॉब्लम आया है? सेविंग। तो हमारे कंट्री की इकोनॉमी प्रॉपरली फंक्शनिंग कर रही है, वर्किंग कर रही है या नहीं कर रही है, या उसके वर्किंग में या फंक्शनिंग में कुछ प्रॉब्लम है या नहीं है, वो कौन बताता है? माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है, इसलिए वो इम्पोर्टेंस। सेकंड, दैट्स टू अंडरस्टैंड एंड इवैल्यूएट द परफॉर्मेंस ऑफ द इकोनॉमी। दैट इज द माइक्रो इकोनॉमिक्स टेल अस द परफॉर्मेंस ऑफ द इकोनॉमी एंड द डिफरेंट सेक्टर ऑफ द इकोनॉमी एंड देयर परफॉर्मेंस एंड देयर इंटरडिपेंडेंस। हमारे कंट्री में डिफरेंट सेक्टर्स, और वो डिफरेंट सेक्टर क्या करते हैं? उनका परफॉर्मेंस करते हैं। कौन से डिफरेंट सेक्टर है? इंडस्ट्रियल सेक्टर, एग्रीकल्चर सेक्टर, सर्विस सेक्टर, कॉमर्स ट्रेड, ऐसे वेरियस सेक्टर है, करेक्ट? और वो क्या करते हैं? उनका परफॉर्मेंस करते हैं, मतलब मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग करना उनका परफॉर्मेंस होता है। वो उनका परफॉर्मेंस बेटर करते हैं या नहीं करते हैं, वो हमें कैसे मालूम होता है? माइक्रो इकोनॉमिक्स के आधार। क्यों? क्योंकि माइक्रो इकोनॉमिक्स का मेन पॉइंट कौन सा है? नेशनल इनकम। और वो जो डिफरेंट सेक्टर है, वो डिफरेंट सेक्टर क्या करते हैं? हमारे कंट्री के नेशनल इनकम में कंट्रीब्यूशन करते हैं। और उनका जो कंट्रीब्यूशन है, उनके कंट्रीब्यूशन के आधार पर हमें मालूम होता है कि हमारे कंट्री का जो हर एक सेक्टर है उसका परफॉर्मेंस कैसे है। फॉर एग्जाम्पल, हमारे कंट्री का जो नेशनल इनकम है, जो हम उसको जीडीपी द्वारा एक्सप्रेस करते हैं, हमारे कंट्री का जीडीपी कितना है? सपोज 5%, ओके? अभी करंट में 5 या 6%, या 6% कंसिडर करो। कंट्री, हमारे कंट्री का जीडीपी कितना है? 6% है। अभी उस जीडीपी में एग्रीकल्चर सेक्टर का कंट्रीब्यूशन कितना है? हमारे कंट्री का जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, उस एग्रीकल्चर सेक्टर का कंट्रीब्यूशन कितना है? 16%। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का कंट्रीब्यूशन कितना है? नियर बाय 24-25%। और सर्विस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन है नियर बाय 56-57%। अब ये बता रहा है कौन से सेक्टर का परफॉर्मेंस बेटर है? सर्विस सेक्टर और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, और एग्रीकल्चर सेक्टर का परफॉर्मेंस लोअर है। किसके आधार पर? नेशनल इनकम के आधार। ओके, सो माइक्रो इकोनॉमिक्स टेल अस एंड मेक अस अंडरस्टैंडेबल एंड इवैल्यूएट द परफॉर्मेंस ऑफ द इकोनॉमी ऑन द बेसिस ऑफ नेशनल इनकम। देन टू फॉर्मुलेट गवर्नमेंट पॉलिसी, दैट इज नेशनल इनकम हेल्प to the government and the RBI and SEBI also to formulate economics policy on the basis of economic situation in the country. मतलब microeconomics government को help करता है economics policy form करने के लिए और declare करता है। क्योंकि every year को government को क्या करना पड़ता है? economics policy form करना पड़ता है और वो declare करना पड़ता है। लेकिन उसके पहले government जो economics policy announce करता है, announce करने से पहले government को क्या करना पड़ता है? हमारे कंट्री में इकोनॉमिक सिचुएशन क्या है वो मालूम करना पड़ता है। हमारे कंट्री में इन्फ्लेशन है या डिफ्लेशन है, हमारे कंट्री में मंदी है, डिप्रेशन है या नहीं है। अगर वो डिप्रेशन है तो उसी के अनुसार गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है? इकोनॉमिक्स पॉलिसी फॉर्म करनी पड़ती है और डिक्लेयर करनी पड़ती है। और वो गवर्नमेंट किसके आधार पर ये इकोनॉमिक्स पॉलिसी फॉर्म करता है और डिक्लेयर करता है? ऑन द बेसिस ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। दैट्स व्हाई माइक्रो इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंस। व्हाई माइक्रो इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंस? Because microeconomics tell to the government for the formulation of economics policy. क्योंकि government क्या करता है? Every year economics policy form करता है। और वो economics policy two economics का combination होता है। That is monetary policy and fiscal policy. Monetary policy हमारी country को जो central bank है RBI वो announce करती है, और जो fiscal policy है वो हमारी country को जो central government है वो central government announce करती है। और दोनों पॉलिसी का कॉम्बिनेशन, मॉनेटरी पॉलिसी और फिस्कल पॉलिसी, दोनों पॉलिसी का अगर कॉम्बिनेशन किया तो हमें क्या मिलता है? इकोनॉमिक्स पॉलिसी। और वो कौन फॉर्म करता है? गवर्नमेंट। और वो गवर्नमेंट को फॉर्म करने के लिए कौन हेल्प करता है? माइक्रो इकोनॉमिक्स, इसलिए वो इंपॉर्टेंस। देन अनदर इंपॉर्टेंस ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, दैट इज इट एक्सप्लेन अबाउट द बिजनेस साइकिल और ट्रेड साइकिल। जैसे मैंने आपको पहले बताया, दैट इज वेदर देयर आर fluctuation in the economic situation or in the economic activity in the country or not, that is known by business cycle. Hamari country mein jo different activities hai, kaun se activities hai? Jo different economic activities hai, income, output, investment, consumption, demand, supply,
प्रॉफिट, रेवेन्यू, कॉस्ट, ये डिफरेंट एक्टिविटीज है और उसमें क्या होता है, हमेशा चेंजेस होता रहता है। जब ये ओवरऑल इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज है, कौन सी, एक इनकम, आउटपुट, एम्प्लॉयमेंट, ट्रेड, रेवेन्यू, कॉस्ट, ये जो इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज है उसमें अगर हमेशा फ्लक्चुएशन होता रहा, मतलब हमेशा चेंज होता रहा, तो उसे क्या क्या कहते हैं, बिजनेस साइकिल। सो बिजनेस साइकिल रेफर्स टू द फ्लक्चुएशन इन इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज। हमारे कंट्री की जो ओवरऑल इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज है उसमें अगर हमेशा चेंजेस होता रहा, उसे क्या कहते हैं, बिजनेस साइकिल और ट्रेड साइकिल। अगर वो कंटिन्यूसली इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज में चेंजेस होता रहा तो उसका इफेक्ट हमारे कंट्री के इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के ऊपर होता है और गवर्नमेंट के ऊपर भी होता है और हमारे कंट्री के लोगों के ऊपर भी होता है। और वो कौन बताता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स। ओके, दैट्स व्हाई माइक्रो इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंट। व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट, बिकॉज माइक्रो इकोनॉमिक्स टेल वेदर देयर आर फ्लक्चुएशन इन द इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज और नॉट। मतलब हमारे कंट्री के इकोनॉमिक्स एक्टिविटीज में कंटिन्यूसली चेंजेस हो रहा है या नहीं हो रहा है वो बताता है आपको। आपने कभी देखा होगा हमारे कंट्री का नेशनल इनकम कभी इंक्रीज होता है, कभी डिक्रीज होता है, प्राइसेस कभी इंक्रीज होती है, डिक्रीज होती है, आउटपुट कभी इंक्रीज होता है, डिक्रीज होता है, एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होता है, डिक्रीज होता है, रेवेन्यू इंक्रीज होता है, डिक्रीज होता है। ये जो हमेशा चेंजेस होता रहता है उसे बिजनेस साइकिल और दूसरे वर्ड में ट्रेड साइकिल कहा जाता है। ये जो बिजनेस साइकिल और ट्रेड साइकिल है, इट इज द फीचर्स ऑफ डेवलप्ड कंट्रीज, नॉट डेवलपिंग कंट्रीज। ये डेवलप्ड कंट्री का फीचर है। डेवलप्ड कंट्री मतलब अमेरिका, जापान, इंग्लैंड, न्यूयॉर्क, फ्रांस, ये डेवलप्ड कंट्री का फीचर्स है। क्यों? क्योंकि वो डेवलप बन चुके हैं। कैसे डेवलप, उन्होंने डेवलप अचीव करते समय क्या एक्सपीरियंस किया है, ये फ्लक्चुएशन एक्सपीरियंस किया है। मतलब उनका जो ओवरऑल बिजनेस था, उनके ओवरऑल बिजनेस में उन्होंने क्या किया है, चेंजेस एक्सपीरियंस किया है। मतलब उनका बिजनेस कभी बॉटम लेवल पर था और उनका बिजनेस कभी हाई लेवल पर था, और ये चेंजेस उन्होंने एक्सपीरियंस किए हैं और तब जाकर वो डेवलप बन चुके हैं। और जो डेवलपिंग कंट्रीज है लाइक इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, ये डेवलपिंग कंट्री का ये बिजनेस साइकिल फ्यूचर नहीं है। क्यों? क्योंकि वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट अचीव करने के पाथ पर है, वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट अचीव करने का ट्राई कर रहे हैं, अभी तक उन्होंने अचीव नहीं किया है इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, दैट इज इकोनॉमिक डेवलपमेंट अचीव नहीं किया है, वो क्या करे, ट्राई कर रहे हैं। ओके, सो अगर किसी कंट्री के ओवरऑल बिजनेस में या ट्रेड में कंटिन्यूसली फ्लक्चुएशन होता है या नहीं होता है, कौन बताता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स। अगर उसका वो फ्लक्चुएशन होता है तो उसको कैसे कंट्रोल करना है और कंट्रोल करने के लिए क्या यूज करना है, ये माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है, इसलिए वो इम्पोर्टेंस। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमारे कंट्री में डिप्रेशन आया, डिप्रेशन मतलब मंदी आया, ओके, मंदी आया मतलब क्या होता है, ऑल इकोनॉमिक एक्टिविटी स्टॉप होता है, बॉटम लेवल होता है, तो उसको रिकवर करना पड़ेगा। सो रिकवर करने के लिए गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, एक्सपेंडिचर करना पड़ेगा। मतलब गवर्नमेंट को वेरियस प्रोग्राम स्टार्ट करने पड़ेंगे, वेरियस एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम स्टार्ट करने पड़ेंगे, कंस्ट्रक्शन प्रोग्राम स्टार्ट करने पड़ेंगे, तो उससे क्या हो जाएगा, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। जैसे लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, लोगों के पास इनकम आएगा, जैसे इनकम आएगा लोग डिमांड करना स्टार्ट करेंगे, डिमांड बढ़ेगा इनकम बढ़ेगा और हमारे कंट्री का नेशनल इनकम भी बढ़ेगा। ये कौन बताता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है, इसलिए वो इंपॉर्टेंस। देन लास्ट, इन जनरल अनएम्प्लॉयमेंट, दैट इज वेदर देयर इज अनएम्प्लॉयमेंट इन द इकोनॉमी और नॉट। इफ इज देयर अनएम्प्लॉयमेंट, अगर हमारे कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट मतलब बेरोजगारी है, तो उसको रिकवर कैसे करना है, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है। अगर अनएम्प्लॉयमेंट है तो उसको रिकवर करने के लिए माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है कि हर उस कंट्री के गवर्नमेंट ने क्या करना चाहिए, उस कंट्री में डिमांड बढ़ाना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर इंडिया में अनएम्प्लॉयमेंट है, ओके, और है, ऐसा वर्ल्ड में कोई भी कंट्री नहीं है जहां पर अनएम्प्लॉयमेंट नहीं है, हर एक कंट्री में कुछ एक्सटेंड में अनएम्प्लॉयमेंट होता ही है, कुछ एक्सटेंड तक हर एक कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट होता है, और उस कंट्री के गवर्नमेंट का काम क्या होता है, अनएम्प्लॉयमेंट को कम करना और एम्प्लॉयमेंट को जनरेट करना। और आपको मालूम है अभी करंट सिचुएशन में
हमारे कंट्री में एम्प्लॉयमेंट और अनएम्प्लॉयमेंट की क्या सिचुएशन है, ओके है ना, करंट पीरियड में क्या पोजीशन शुरू है हमारे कंट्री में एम्प्लॉयमेंट के बारे में। सपोज हमारे कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट आया, मतलब बेरोजगारी आई, तो बेरोजगारी को कम करके रोजगार कैसे लाना है वो कौन बताता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स। और माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है कि जिस कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट है उस कंट्री के गवर्नमेंट ने क्या करना चाहिए, डिमांड बढ़ाना चाहिए। मतलब जब डिमांड बढ़ेगा तो उसका मीनिंग क्या है, लोग ज्यादा कंजम्पशन करेंगे, मतलब लोग ज्यादा डिमांड करेंगे गुड्स एंड सर्विसेज के लिए। जब लोग ज्यादा डिमांड करेंगे तो ज्यादा आउटपुट करना पड़ेगा, और आउटपुट करने के लिए क्या होगा, लोगों को एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना पड़ेगा, मतलब क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले डिमांड को बढ़ाना पड़ेगा। ये कौन बताता है, माइक्रो इकोनॉमिक बताता है, इसलिए वो इम्पोर्टेंस। सो दिस इज द इम्पोर्टेंस ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। ओके डियर स्टूडेंट, वी डिस्कस टूडे इन टूडेज सेशन इन टूडेज लेक्चर द मीनिंग ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स and the scope of microeconomics. Scope means the subject matter of microeconomics. That is microeconomic study, the determination of national income. Hamari country mein national income kaise determine hota hai, wo microeconomics batata hai. Employment kaise generate hota hai, wo microeconomics batata hai. Goods and services ki jo prices hoti hai market mein, wo kaise generate hoti hai, microeconomics batata hai. Isliye wo importance hai. Okay, yahan par diya hai maine. Supply of money RBI kaise release karti hai, क्यों रिलीज करती है, अगर हमारे कंट्री के गवर्नमेंट को ग्रोथ एंड डेवलपमेंट प्रमोट करना है तो उसके लिए क्या करना है, माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है। देन अगर हमारे कंट्री को ग्रोथ एंड डेवलपमेंट प्रमोट करना है तो क्या करना पड़ेगा, हमारे कंट्री के गवर्नमेंट को फॉरेन ट्रेड बढ़ाना चाहिए। ये कौन बताता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है, दैट इज द स्कोप ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। देन हाउ दिस माइक्रो इकोनॉमिक्स इज इंपॉर्टेंट, दैट इज माइक्रो इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंट व्हाई, बिकॉज इट टेल about the working of the economy. हमारी कंट्री की इकोनॉमी वर्किंग कर रही है या नहीं कर रही है, या उसके वर्किंग में कुछ प्रॉब्लम चल रहे हैं, वो माइक्रो इकोनॉमी बताता है, इसलिए वो इंपॉर्टेंस है। हमारी कंट्री के जो डिफरेंट सेक्टर्स है वो बेटर परफॉर्मेंस कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो कौन बताता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स। देन हमारी कंट्री की गवर्नमेंट जो एवरी ईयर इकोनॉमिक पॉलिसी फॉर्म करती है और डिक्लेयर करती है, वो गवर्नमेंट को पॉलिसी फॉर्म करने के लिए माइक्रो इकोनॉमिक्स हेल्प करता है। और हमारी कंट्री का जो ओवरऑल बिजनेस है या ट्रेड है उसमें अगर हमेशा फ्लक्चुएशन हो गया तो उसका गवर्नमेंट के ऊपर और लोगों के ऊपर सोसाइटी के ऊपर क्या इफेक्ट होता है, वो माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है। अगर इफेक्ट हो गया तो उसको कंट्रोल करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या करना चाहिए, कौन सा पॉलिसी मेजर्स अनाउंस करना चाहिए, ये माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है। अगर हमारे कंट्री में अनएम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ, मतलब बेरोजगारी क्रिएट हो गई, तो बेरोजगारी कम करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या करना चाहिए, वो माइक्रो इकोनॉमिक्स बताता है, इसलिए वो इंपॉर्टेंस। सो इन टुडेज लेक्चर वी डिस्कस मीनिंग ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, स्कोप और सब्जेक्ट मैटर ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड द इंपॉर्टेंस ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स। ओके स्टिल वी आर हैविंग 2.5 minutes, आई ओपन माई चैट बॉक्स हियर। ओके इफ यू आर हैविंग एनी डाउट यू कैन पुट ऑन द चैट बॉक्स। ओके हाँ, नंबर वन क्वेश्चन मैंने आपको 2 मिनट दिया है, आप मुझे क्वेश्चन कर सकते हो। ओके अबाउट टुडेज डिस्कशन आल्सो, और आपको कुछ डाउट है वो भी आप पुट कर सकते हो। लिसन, अगर आपको कुछ डाउट है हर एक लेक्चर के बारे में आप इधर भी पुट कर सकते हो, इधर आप पुट करना नहीं चाहते हो तो ग्रुप में मेरा नंबर है, आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो। ओके आई विल क्लियर योर डाउट। पहला डाउट यहाँ पर डाला है सुदेश कोकारे। सुदेश कोकारे बड़ा कुठल बुक यूज करते तो पब्लिकेशन कुठला है, विच इज पब्लिकेशन, मनन प्रकाशन है का विपुल प्रकाशन है। सुदेश कोकारे इज देयर, सुदेश कोकारे फास्ट ना, टाइम नहीं है, सिर्फ 2.5 minutes है। सुदेश कोकारे, हाँ मनन प्रकाशन। सो मनन प्रकाशन का जो स्कोप है,
स्कोप ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स, स्कोप ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स को तो सेम पॉइंट है, स्कोप और सब्जेक्ट मैटर ऑफ माइक्रो इकोनॉमिक्स दैट इज डिटरमिनेशन ऑफ नेशनल इनकम पहला है, दूसरा इकोनॉमिक्स फ्लक्चुएशन और बिजनेस साइकिल है, तीसरा एग्रीगेट डिमांड एंड एग्रीगेट सप्लाई, एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट है ना, मनी एंड प्राइस लेवल मतलब मनी एंड सप्लाई ऑफ मनी है, इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है, और बैलेंस ऑफ पेमेंट एंड एक्सचेंज रेट है, करेक्ट? सेम बुक वही है, मनन प्रकाशन ही है, सेम पॉइंट है, और एनी अदर डाउट? और हर एक स्टूडेंट ने मनन प्रकाशन का ही बुक यूज करना है, एनी अदर स्टूडेंट हैविंग एनी डाउट? सो हमने आज जो भी डिस्कस किया आप सब लोगों को अंडरस्टैंड हो गया? यू अंडरस्टैंड वेरी वेल? यस या नो?